ओए होए ये क्या। ओहो स्नेक तो आज मेरी मदद कर रहे हैं। ये देखो मेरी ट्रक तो पलट गई। ओ नो। ओहो ये क्या, जेसीबी और बीच में तो स्नेक है। ओहो ये क्या, ये तो किंग कोबरा है। बहुत बढ़िया, थैंक यू स्नेक, तुम बहुत बढ़िया हो। चलो स्नेक सीधा कर दो। ओह जेसीबी सीधा करो सीधा करो। वाह, ओहो बहुत मजा आ रहा है, बहुत मजा आ रहा है। थोड़ा आओ। ओह वाह, बहुत बढ़िया, थैंक यू स्नेक। ओह थैंक यू जेसीबी सीधा करने के लिए। ये देखो मेरी प्यारी ट्रक। ओह जाओ स्नेक। ओह वाह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। ओह ये देखो मेरी प्यारी ट्रक तो बहुत बढ़िया लग रही है। ओहो स्नेक तुम बहुत बढ़िया हो, आओ तुमको डांस दिखाते हैं। आ जाओ आ जाओ। वाह, और तुम भी आओ तुम भी आओ तुम भी आओ। बहुत बढ़िया, आओ सब लोग सबको डांस दिखाएंगे। ओहो ये क्या, यहाँ तो डांस होने वाला है। ओहो ये तो घोड़ा लग रहा है और ये तो फैशन गर्ल है, अभी यहाँ पे डांस होगा। ओहो आओ स्नेक तुम भी आओ और तुम दोनों डांस देखो, यहाँ तो डांस होने वाला है। ओ नो ये क्या, ओ नो यहाँ तो इतने सारे जंगली जानवर आ गए हैं। ओ नो पहले इनको यहाँ से भगाना पड़ेगा। ओहो वाह, कैप्टन अमेरिका, चलो गोली मारो गोली मारो गोली मारो। वाह बहुत बढ़िया, और गोली मारो और गोली मारो, इन सबको गोली मार दो। वेरी नाइस वेरी नाइस। ओ इसको भी गोली मारो। वाह बहुत बढ़िया, थैंक यू कैप्टन अमेरिका गोली मारने के लिए। ओहो ये क्या, ये देखो ट्रक, चलो इसी पर लोडिंग करा देंगे इन सभी जानवर को। ये सब गंदे गंदे जानवर हैं। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। ओहो वाह वेरी नाइस। चलो अब डांस कराएंगे। सबसे पहले किसको डांस कराएं? सबसे पहले हॉर्स को डांस कराएंगे। डांस करो डांस करो। ओहो रुको रुको, तुमको वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। ओहो वाह तुम तो बहुत अच्छे लग रहे हो। ओह ये क्या, स्नेक भी डांस कर रहे हैं और घोड़ा भी डांस कर रहा है। बहुत बढ़िया, रुको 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 रुको। ओहो चलो इसको डांस कराएंगे, ये तो फैशन गर्ल है। चलो इसको ऑन करते। ओह वाह बहुत बढ़िया। ओहो ओहो वाह, डांस करो डांस करो। ओहो वाह, ओहो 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 ये देखो स्नेक भी डांस कर रहे हैं और गर्ल भी डांस कर रही है। वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। ओहो ओहो रुको रुको रुको, तुम भी रुको तुम भी रुको। वाह वेरी नाइस। ओहो ये देखो स्नेक भी डांस कर रहे हैं। ओहो रुक जाओ भाई रुक जाओ, तुम भी रुक जाओ। ओहो ये देखो ये क्या, ट्रक। ओहो जाओ ट्रक, तुम यहाँ से इन सब को लेकर जाओ, ये सब गंदे गंदे जानवर हैं। जाओ ट्रक जाओ जाओ। वाह बहुत बढ़िया, चले जाओ। ओहो ये क्या, जेसीबी, थैंक यू जेसीबी थैंक यू, तुम बहुत बढ़िया हो। ओ नो ये क्या, ओ नो ये क्या, ट्रेन की पटरियों को क्या हो गया। ओ नो ये सभी लेकर भाग जा रहे हैं। ओ नो मेरी ट्रेन की पटरियों को लेकर चले जा रहे हैं। ओ नो ये देखो मेरी प्यारी ट्रेन, मेरी ट्रेन कैसे जाएगी। ओ नो पहले इनको यहाँ से भगाना पड़ेगा। चलो जेसीबी को लेकर आते हैं। जेसीबी तुम इन सब की पिटाई करो, मारो इन सबको, मारो मारो और मारो। बहुत बढ़िया, और मारो और मारो और मारो। थैंक यू जेसीबी, इसको बाहर निकालो। वाह बहुत बढ़िया। ओहो ये क्या, एक और। ओहो ये तो डर के मारे छोड़ दिया। बहुत बढ़िया। ओहो जाओ जेसीबी तुम चले जाओ। थैंक यू जेसीबी, तुम बहुत बढ़िया हो। ओहो ट्रैक्टर। ओ नो ये देखो स्पाइडरमैन। ओ नो स्पाइडरमैन तुम मिट्टी में क्या कर रहे हो और तुम मेरे ट्रैक्टर को क्यों गोली मार रहे हो। ओ नो स्पाइडरमैन तुम मिट्टी से बाहर निकलो बाहर निकलो। वाह बहुत बढ़िया, और तुम ट्रैक्टर को गोली ना मारो, ट्रैक्टर तुम चले आओ आओ आओ। वाह बहुत बढ़िया। ओहो इसमें तो ट्रॉली भी नहीं है, कोई बात नहीं, जाओ तुम इसको अपने साथ में लेकर जाओ, ये बहुत गंदा जानवर है। ट्रैक्टर तुम जाओ लेकर चले जाओ जाओ जाओ। वाह बहुत बढ़िया। ओहो ये क्या, एक और जानवर। चलो छोटी वाली व्हीकल्स पर लोडिंग कराएंगे। जाओ जाओ। वाह बहुत बढ़िया, जाओ इसको भी लेकर जाओ। ओहो वाह ये देखो मेरे प्यारे ट्रेन की पटरियां। ओहो वाह ये तो सही हो गया। ओहो वाह सही हो जाओ भाई, सही हो। वाह बहुत बढ़िया, चलो अपनी ट्रेन को चला के देखेंगे। ट्रेन तुम आओ। ओहो ओहो वाह बहुत बढ़िया, मेरी प्यारी ट्रेन तो जाने लगी। ट्रेन तुम जाओ जाओ। नो रुको, नो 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 नो, सीधे सीधे। वाह बहुत बढ़िया। ओहो ये क्या, ओहो रुको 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 रुको, ये क्या। ओ नो ये तो टैंकर है, आर्मी वाला टैंकर, और ये आर्मी वाली गाड़ी है। ओ नो तुम दोनों यहाँ क्या कर रहे हो, पीछे जाओ पीछे जाओ। वाह बहुत बढ़िया, और तुम भी पीछे जाओ। बहुत बढ़िया, थैंक यू, तुम बहुत बढ़िया हो। ओ ट्रेन आओ तुमको सीधा कर देते हैं और तुम चले जाओ अपने रास्ते से। वाह बहुत। ओहो ये क्या, ओहो ओवर ब्रिज है ये तो। ओहो बहुत बढ़िया, रुको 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 रुको।
ओहो ये क्या हो गया? ओहो तुम्हारे पीछे वाला डिब्बा तो कोई बात नहीं। ओहो बेबी ये क्या, तुम इतने उदास क्यों दिख रहे हो? ओहो दो दो बेबी, तुम दोनों इतने उदास क्यों दिख रहे हो? ओ नो ये क्या? ओ नो मेरी बेबी का मिल्क पी ले रहा है। ओ नो पहले इसकी पिटाई करवाना पड़ेगा। ओहो ये क्या, टैंकर, वाह आर्मी वाला टैंकर, इससे गोली मरवाएंगे। मारो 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 मारो, वाह बहुत बढ़िया, थैंक यू टैंकर गोली मारने के लिए, तुम बहुत बढ़िया हो। ओहो ये देखो मेरे प्यारे बेबी का मिल्क, चलो इसका बीच में रखेंगे, अभी तुम दोनों मिल्क पी लेना। ओहो तुम्हारे पास क्या है? ओहो ये तो कितनी बढ़िया कार है, वाह जीप लग रही है मुझे ये तो। और बेबी तुम्हारे पास क्या है? ओहो हेलीकॉप्टर, वाह बहुत बढ़िया, कितना बढ़िया हेलीकॉप्टर है। ओहो ये तो जंगली जानवर है, इसको कहीं लेकर बाहर चलना पड़ेगा। ओहो ये देखो आर्मी वाली गाड़ी, ये तो मिलिट्री वाली गाड़ी है, जाओ इसको तुम लेकर चले जाओ, ये बहुत गंदा जानवर है। ओहो जाओ जाओ जाओ, वाह बहुत बढ़िया, जाओ लेकर चले जाओ, वेरी नाइस, थैंक यू लेकर जाने के लिए। ओहो ये क्या, ओहो ये तो जल परी है, तुम सब इतने उदास क्यों दिख रहे हो? ओह नो ये क्या, बड़ी वाली जल परी को क्या हो गया? ओहो ये क्या, ये तो टाइगर है। ओह नो टाइगर, ओहो इसने अपने पंजे में फंसा रखा है। ओह नो टाइगर तुम जाने दो, तुम बहुत बढ़िया हो, तुम बहुत बढ़िया हो, जाने दो जाने दो। ओहो ये क्या, तुम्हारे हाथ बहुत मुलायम है, जाने दो जल परी को। ओह वाह बहुत बढ़िया, चलो तुमको बेबी के पास में बैठाएंगे। ओहो ये क्या, छोटी छोटी जल परी, जाओ तुम लोग भी चली जाओ। ओहो ये क्या, ये तो डांसिंग वाला मेढक है, इसको डांस कराएंगे। ओह वाह बहुत बढ़िया, तुम बहुत बढ़िया डांस कर रहे हो। ओहो टाइगर लो तुम डांस देखो, डांस डांस, वाह बहुत बढ़िया, रुको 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 रुको। ओहो ये क्या, ओहो जेसीबी, चलो जेसीबी से खुदाई करवाएंगे। ये देखो ये क्या है, मिट्टी में क्या है? ओहो ये किसका चाका दिख रहा है? चलो खुदाई करवाते हैं जेसीबी से। ओहो जेसीबी तुम खुदाई करो, वाह बहुत बढ़िया, और खुदाई करो, इसको बाहर निकालो। ओहो ओहो ये क्या, ओ छोटी वाली जेसीबी, ओ नो जेसीबी तुम मिट्टी में क्या कर रही थी? दो दो जेसीबी, ये बड़ी वाली और ये छोटी वाली जेसीबी, वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। ओहो ये क्या, ये तो हेलीकॉप्टर है, अपाची हेलीकॉप्टर, चलो इसको उड़ा के लेकर चलेंगे। ओह वाह बहुत बढ़िया। ओहो ये क्या, यहाँ तो बुलेट ट्रेन है, रुको भाई रुको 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 रुको, ये क्या, ये तो बुलेट ट्रेन है, चलो बुलेट ट्रेन को चलाएंगे। ओहो वाह बहुत बढ़िया, जाओ बुलेट ट्रेन, जाओ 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 जाओ। ओहो ओहो ये क्या, ओ नो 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 बुलेट ट्रेन, नो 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 नो, ये क्या? ओहो रुको भाई रुको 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 रुको, ये क्या? ओहो ये तो सुपरमैन है, तुम लोग ट्रेन की पटरियों पर क्या कर रहे थे? दो दो सुपरमैन, ये देखो तुम्हारे पास ओहो स्कूटी है, रेड वाले सुपरमैन को रेड स्कूटी पर बैठाएंगे। ओह ये क्या, ब्लैक सुपरमैन, जाओ तुम भी बैठो, बहुत बढ़िया। ओहो यहाँ तो एलिफेंट आई हुई है, बहुत बढ़िया। ओहो ये क्या, ओहो ये तो फायर वाली गाड़ी है। ओहो ढोलक पीटने वाले गणेश जी, ये तो पंछी लेकर बैठे हुए हैं, जाओ पंछी तुम उड़ के चले जाओ। वाह एक और पंछी, जाओ तुम भी चले जाओ। ओहो बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, जाओ तुम दोनों यहाँ से चले जाओ, ये देखो एलिफेंट है, जाओ जाओ जाओ, वाह बहुत बढ़िया, जाओ तुम भी चले जाओ। ओहो वाह वेरी नाइस, जाओ जाओ तुमको यहाँ से ऑन कर देते हैं एलिफेंट को। ओहो वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। ओहो ये क्या, ये तो फायर वाली गाड़ी है, अभी इसको भी यहाँ से जाने देंगे, जाओ तुम भी यहाँ से चले जाओ, जाओ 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 जाओ। ओह वाह ओहो ये देखो मेरी प्यारी बुलेट ट्रेन, चलो बुलेट ट्रेन को यहाँ से जाने देंगे, जाओ बुलेट ट्रेन जाओ जाओ। वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। ओहो ये क्या, रुको रुको रुको, ये क्या, यहाँ तो 3 लिखा हुआ है, और यहाँ क्या 1, ओहो 2, ओहो इसमें तो गेट बने हुए हैं, चलो सबसे पहले 1 नंबर गेट को ओपन करेंगे। 1 नंबर गेट कौन सा है? ओहो ये वाला तो 1 नंबर गेट है। ओहो ये क्या, इसको बाहर निकालो, ये क्या है? आओ आओ बाहर आओ भाई, बाहर आओ बाहर आओ। ओहो ये क्या, ये तो हेलीकॉप्टर है, वाह बहुत बढ़िया हेलीकॉप्टर, तुम नीचे उतरो। इसके बाद 2 नंबर गेट को ओपन करेंगे। 2 नंबर गेट में क्या है? ओहो ये तो बॉय है, साइकिल चलाने वाला लड़का। और ये क्या है? ये तो बिल्ली है। ऐसे वीडियो देखने के लिए आप लोग लाइक कर दिया करें वीडियो को। चलो इसको यहाँ से जाने देंगे, जाओ जाओ जाओ। वाह बहुत बढ़िया। ओहो ये क्या, जाओ तुम भी साइकिल चलाओ, जाओ जाओ जाओ। वाह
ओहो ये क्या, 2 नंबर के बाद 3 नंबर। चलो इसको भी ओपन करेंगे। ओहो वाह, इसमें तो 2 बस है। बहुत बढ़िया, अब कितनी प्यारी बस लग रही है। ऐसे वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक कर दिया करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।